हेलो एवरीबॉडी, मेरा नाम डॉक्टर अनंत है। आज मैं आप लोगों को कुछ ब्रक्सिज्म के बारे में या नाइट ग्राइंडिंग के बारे में बताना चाहूँगा। कई बार सवेरे सो के आप उठते हैं, लगता है कि मुंह खोलने में दर्द हो रहा है, या चबाते चबाते लगता है कि हम थक गए हैं, या पता नहीं क्यों लगता है कि उतने अच्छे से नहीं खा पा रहे हैं जितने अच्छे से हम पहले खाते थे। ये इसलिए होता है क्योंकि जब रात में हम सोते हैं, जब हम सब अनकॉन्शियस स्टेट में होते हैं, तो हम नाइट ग्राइंडिंग करते हैं, यानी कि ऊपर नीचे के दांत पीसते हैं। कई बार बहुत से लोग ये तो सवेरे भी करते हैं। इसकी वजह से हमारे जॉ मस्कुलेचर में बहुत प्रॉब्लम आती हैं, हमेशा स्पाज्म में रहते हैं, प्लस दांतों में क्रैक लाइंस आने लगती हैं, दांत वक्त से पहले घिसने लगते हैं। कई बार तो प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा हो जाती है कि दांत क्रैक करने लगते हैं। क्रैक्ड दांत को बचाना भी बहुत मुश्किल हो जाता है, बिकॉज अगर दांत क्रैक्ड है तो उसको सेव करना लगभग नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल हो जाता है। वो 3D स्कैन में ही पता चलता है। कई बार हमने पूरा इलाज किया, लेकिन क्रैक होने की वजह से अंत में दांत निकलवाना पड़ जाता है। मरीज को भी नहीं समझ में आता है कि भाई हमने तो इलाज कराया, फिर भी हमको दांत निकलवाना क्यों पड़ गया। रीज़न एक ही है, नाइट ग्राइंडिंग। कई बार साइकोलॉजिकल स्ट्रेसेस से हम लोग बहुत जब परेशान होते हैं, उसकी वजह से भी ये फैक्टर एग्रेवेट हो जाता है। प्लस अच्छे दांत लगाने में भी दिक्कत आती है। हम ढंग के सिरामिक के, जिरकोनिया के क्राउन नहीं दे सकते हैं, कई बार मेटल के ही क्राउन देने पड़ते हैं। इससे जो हम दांत भी देते हैं वो बहुत अच्छे नहीं हो पाते। इन सब चीज़ों को अगर हमको हटाना है तो एक तो रेगुलर चेकअप कराना चाहिए, प्लस एक नाइट गार्ड आता है, प्लास्टिक की मोटी ट्रे होती है, जैसे बॉक्सर्स पहनते हैं, वो नीचे वाले जॉ में हम लगा देते हैं ज़्यादातर पेशेंट्स में। वो लगा के सोने से जो है नाइट गार्ड बैरियर का काम करता है और दांत घिस नहीं पाते हैं। इससे एक तो बहुत फ़ायदा होता है, दूसरा आने वाले समय में अगर हमको नकली दांत देना है तो हम वो दे सकते हैं। प्लस आप योग करें, मेडिटेशन करें, उससे भी साइकोलॉजिकल फैक्टर्स बहुत हद तक ये हट जाते हैं और हम स्वस्थ रह सकते हैं। पोस्ट कोविड स्ट्रेस बहुत ज़्यादा लोगों को हुआ है, ब्रक्सिज्म बहुत ज़्यादा कॉमन हो गई है। इस चीज़ से बचें, नाइट गार्ड बनवाएं, चेकअप कराएं, और कुछ नहीं तो सिकाई कर लें। इस चीज़ को लाइटली ना लें, आगे चल के आपको खाने पीने में बहुत दिक्कत आ सकती है। थैंक यू।